कविता द्रौपदी की तरफ से लिखी गई एक आत्मकथा है और आप इसको उसी तरह से सुनिएगा। है कौन यहाँ पर वीर जिसे मैं दिल की बात बता पाऊं? है किस प्राणी में धीर जिसे मैं मन की पीड़ा गा पाऊं? ये बात उसी तक पहुंचेगी, ये आँच उसी तक पहुंचेगी जिसने अग्नि के जल तट पर अपने मन को सेका होगा, जिसने नारी के अश्कों को पृथक पृथक रोका होगा, जिसने रोकी होंगी नदियां, जिसने अंबर रोका होगा, जिसने देखी शमशीर उसे मैं शम और शीर दिखा पाऊं। है जिसने देखी शमशीर उसे मैं शम और शीर दिखा पाऊं। है किस प्राणी में धीर जिसे मैं मन की पीड़ा गा पाऊं। अग्नि ने मुझको जन्म दिया सो यज्ञसेनी मैं कहलाई, प्रतिशोध के तीर चलाने को द्रौपदी पिता के घर आई। कमल नयन छवि अति सुंदर कृष्णा का मुझको नाम मिला, मुझसे अधर्म का सर्वनाश ऐसा मुझको वरदान मिला। कृष्ण की छवि लिए मन में मैं कृष्ण कृष्ण भजती जाऊं। है किस प्राणी में धीर जिसे मैं मन की पीड़ा गा पाऊं। अब जिस तरह से वो बड़ी हो रही हैं। नागिन सा चढ़ता यौवन कान्हा की प्रीत में रमता मन, कुछ और मगर सौभाग्य मेरे ये कह गए कृष्ण आराध्य मेरे। ब्राह्मण का धरकर सरल वेश अर्जुन ने किया था लक्ष्य भेद, अभिमान भूपों का चूर्ण हुआ इति स्वयंवर संपूर्ण हुआ। अर्जुन छवि है मोहन की मैं अर्जुन की अब हो जाऊं। है किस प्राणी में धीर जिसे मैं मन की पीड़ा गा पाऊं। हाय माँ ने क्या यह बात कही, अब कैसे हो यह बात सही। खुद को कैसे यूं बांट दूं मैं, पर नर का कैसे पाप लूं मैं। अवज्ञा माँ की कैसे करूं, हे प्रभु कहो मैं डूब मरूं। पर नारी पुरुषार्थ नर का नारी धिक्कारी जाऊं। है किस प्राणी में धीर जिसे मैं मन की पीड़ा गा पाऊं। मुश्किल बहुत यह कृत्य सखी, है इच्छाएं सब मृत सखी। हर वर्ष कक्ष बदलती हूँ, स्वामी सा रंग में धरती हूँ। अर्जुन को मेरा मोह नहीं, वनवास गए विछोह नहीं। रुका हुआ पानी हूँ मैं, इंद्रप्रस्थ की महारानी हूँ मैं। पंचपति पांचाली मैं, पृथक पृथक बिखरी जाऊं। है किस प्राणी में धीर जिसे मैं मन की पीड़ा गा पाऊं। धृत क्रीड़ा का सेत सजा, पाखंड का मैला खेल रचा। मेरे क्या केश पकड़ता है, जा तुझको काल जगड़ता है। अधर्मी अभिमानी मूर्ख, मंद बुद्धि अज्ञानी मूर्ख। धृतराष्ट्र और द्रोण सभी सभा में बैठे मौन सभी। चुप है मेरे वीरपति, कैसे मैं लाज बचा पाऊं। है किस प्राणी में धीर जिसे मैं मन की पीड़ा गा पाऊं। घमंड शत्रु पर भारी है, रणचंडी अवतारी है। काली का अवतार हूं मैं, हाँ खुद में हाहाकार हूं मैं। झुके शीश कट जाएंगे जो मौन अभी चिल्लाएंगे। कृष्णा ने मेरी लाज धरी, मैं अल्पमति से डर जाऊं। है किस प्राणी में धीर जिसे मैं मन की पीड़ा गा पाऊं। अरण्यवास अज्ञातवास, समय के देखो सभी दास। दुर्योधन न्याय ले न सका, 5 ग्राम भी दे न सका। नियति ने जो लिखा कभी, होगा अब परिणाम वही। धर्म धर्म का क्षण होगा, महाभारत का रण होगा। पति पुत्र पिता सबको मैं माथे तिलक लगा जाऊं। है किस प्राणी में धीर जिसे मैं मन की पीड़ा गा पाऊं। माथे से लहू टपकता है, अपनों सा लहू महकता है। माथे से लहू टपकता है, अपनों सा लहू महकता है। भीषण नरसंहार मिला, ये कैसा विजय उपहार मिला। लाशों से है पटी धरती, रोती माँ विलाप करती। कुंती और गांधारी सभी, हस्तनापुर की नारी सभी। जिन बेटों को जन्म दिया, बेजान देह कैसे पाऊं। है किस प्राणी में धीर जिसे मैं मन की पीड़ा गा पाऊं। मृत्यु जब मुंह को खोलती है, जात धर्म नहीं तोलती है। मृत्यु जब मुंह को खोलती है, जात धर्म नहीं तोलती है। मेरू की गोद में लेटी हुई, जीवन से विदाई लेती हुई। 5 पति कोई साथ नहीं, 5 पति कोई साथ नहीं। इसमें विचित्र कोई बात नहीं। जीवन की कठपुतली बन मैं मंद मंद ही मुस्काऊं।
है किस प्राणी में धीर जिसे मैं मन की पीड़ा गा पाऊं। ये बात नहीं अभी पूरी है, कुछ इच्छा मेरी अधूरी है। तुम कल जो गर यह काव्य लिखो, ज्वाला से मेरा भाग्य लिखो। जो हो उचित हो सत्य वही, मैं रहूं जहां हो वक्त सही। कोई कीटक ना अब गुर्राए, कोई नजर न मुझको छू पाए। मैं अपने खुद के भाग्य का घर जीत जीत बुनती जाऊं। हो मुझ में इतना धीर कि मैं अब खुद की पीड़ा ना गाऊं। हो मुझ में इतना धीर कि मैं अब खुद की पीड़ा ना गाऊं। एक और कविता सुनाती हूँ जिसका शीर्षक है लाइसेंस। जी। मैंने कई बार मांगा लाइसेंस, अपनी कविताओं को टांगा बना इस समाज में चलाने का। चाहती थी भावनाओं को पहुंचाना उनकी मंजिल तक, मगर मेरी अर्जी खारिज कर दी गई। मैंने विरोध जाहिर करने के लिए पहन ली काली समीज, मैचिंग काली सलवार, मगर नहीं ओढ़ा कोई दुपट्टा। उठा लिया मोर्चा मैंने अकेले ही। जुलूस जनता गया मेरे चारों ओर, मैं बैठी रही बाँचती रही कविताएं। दो कौमों की, तवायफों की और सज्जनों की। मुझसे पूछा गया मेरे सड़क के किनारे बैठने का सबब, और ये कि मैंने बुर्का क्यों नहीं पहना, और ये भी कि टोबा टेक सिंह कहाँ है। खुदा की कसम मेरे पास जवाब में कहने को कुछ नहीं था, लिखने को सिर्फ कविताएं। दिन, सप्ताह, बरस बीतते चले गए। मचलती बारिश, तड़कती धूप में मैं बैठी रही, और बैठी रही भीड़। तमाशा खत्म करने को ऊपर से फेंके गए कई फरमान। टूटी किसी की पिंडली, किसी की रीढ़, मारे गए सारे उल्लू के पट्टे। मैं फिर भी बैठी रही, बाँचती रही कविताएं। दिन, सप्ताह, बरस, सड़ते समाज से आने लगी थी बू किसी घाटन लौंडिया सी। फिर उतार दी गई एक गोली मेरे सीने में। मेरा ठंडा गोश्त छूकर वो समझे कि हो गया है मेरी बादशाहत का खात्मा। मैंने आंख बंद करने से पहले एक आखिरी दफ़ा कहा, खोल दो। अगर ईश्वर करता लड़के और लड़कियों में भेद, अगर ईश्वर करता लड़के और लड़कियों में भेद, तो चींटी का घर उसकी बेटियां बनाती, और बेटे किसी नुक्कड़ पर बैठ किसी को बेवजह काट रहे होते। मुर्गी सुबह बांग देकर फिर अंडे देने जाती, मुर्गा सोता रहता घोड़े बेचकर। शेर के बेटे जाते पिता संग शिकार पर, बेटियां खाती भाइयों का लाया बचा खुचा मांस। कंगारू की माएँ बेटों को चिपटा कर रखती, कंगारू की माएँ बेटों को चिपटा कर रखती, बेटियों को फेंक आती किसी कूड़ेदान में। उल्लू नहीं देता इजाज़त बेटियों को शाम के बाद घर से निकलने की। जिराफ की बेटियां अपनी गर्दन ज़रा नीचे ही रखती, जिराफ की बेटियां अपनी गर्दन ज़रा नीचे ही रखती। चिड़ियों की बेटियों को कहा जाता कि वो ज़्यादा चींची ना करें। चिड़ियों की बेटियों को कहा जाता कि वो ज़्यादा चींची ना करे। कोयल को गाने दिया जाता क्या, उछल उछल कर हर डाल पर। रंगीन होने पर तितली की बेटियों को ज़रूर पड़ती अपने घर वालों से फटकार। नागिन नहीं रख पाती इतनी लंबी ज़ुबान। पर फैलाने वाली बाजों के बाप ने काट न दिए होते अपनी बेटियों के पर। अगर ईश्वर को करना होता भेद, तो आँख, पैर, ज़बान और पर पुरुष के हिस्से आते, स्त्री को केवल हाथ और कान। अच्छा है ये भेद सिर्फ इंसानों के बनाए हैं, इसलिए इंसानों तक सीमित है। बहुत बहुत शुक्रिया।